मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव शुक्रवार को राजधानी भोपाल के निजी अस्पताल पहुंचे, जहां उन्होंने 25वीं पुलिस बटालियन में मॉक ड्रिल में घायल जवानों से मुलाकात कर उनका हालचाल जाना, साथ ही डॉक्टरों को समुचित इलाज के लिए निर्देशित किया। दरअसल राजधानी भोपाल में 25वीं पुलिस बटालियन में मॉक ड्रिल के दौरान बड़ा हादसा हुआ था। मॉक ड्रिल करते समय हैंड ग्रेनेड फट गया, जिससे 2 पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हुए थे, जिन्हें भोपाल के निजी अस्पताल में भर्ती किया गया, जहां उनका इलाज जारी है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव उनका हालचाल जानने के लिए अस्पताल पहुंचे, जहां उन्होंने जवानों के साथ स्वास्थ्य की जानकारी लेने के साथ ही डॉक्टरों को बेहतर इलाज के लिए निर्देशित किया।